नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे, ये सीजेपी जॉइंट है, कंप्लीट जॉइंट पेनिट्रेशन, जिसको हम फुल पेनिट्रेशन भी बोलते हैं। इस प्रकार के जॉइंट के लिए हमें 2 से 4 एमएम तक गैप देना पड़ता है, जिससे कि हमारा वेल्डिंग का जो रूट है वो दूसरी साइड में निकल पाए, जिससे कि हमें जो वेल्डिंग का स्लैग है वो दूसरी तरफ जा सके। जैसे कि आप देख रहे हैं, वन साइड से वेल्डिंग हो चुका है, दूसरी साइड से बैलेंस है। सीजेपी जॉइंट जहाँ पे लोड की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है वहाँ पे दिया जाता है।